अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखिए ये स्टूडेंट मोड़ पे अभी एक्सीडेंट हुआ है। ये बाइक और ट्राले में तसादम हुआ है। देख सकते हैं कितनी ट्रैफिक जाम है यहाँ पे स्टूडेंट मोड़ पे ही। लापरवाही से ये लोग गाड़ियाँ चलाते हैं, लोगों का भी नुकसान कर देते हैं। ये गाड़ी है, वो बाइक है, बंदे के ऊपर चढ़ गई है, ये तोड़ दिया है। ये आप देख सकते हैं, ये इन्होंने जो है ना रोड के जो भी तोड़ दिए। कह रहे हैं कि बंदा बच गया है, सुनने में आ रही है ये। सुनने में यही आ रहा है कि बंदा बच गया है, लेकिन चोटें अच्छी खासी लगी है। और ये ट्राला यहाँ से आ रहा है, ये पूरा यहाँ से घूम गया है। ये स्टूडेंट पे एक्सीडेंट हुआ है।